हटा तो। अरे क्या बात कर रहा है? हाँ होशियार को ज्यादा बनता है। तो गाइस ये सब मुझसे सब तो गाइस कैसे आप सभी लोग, वेलकम हो चुका है आपका अंदर ब्लॉग में। तो अभी हम सेक रहे थे आगी, आपको दिखाते हैं आगी लगी तो हम आगे सेक रहे थे। प्रभु को लगा था बटक मस्त ठंडे हाथ सेक लो आगी में वैसे। तो आप देखना अभी थोड़ी देर स्लो मौसम या टाइम डेप्थ कुछ देख सकते हो शांत को लगे कुछ ऐसी उक्टा पेंची करने में। शांत इधर कुछ कर रहा फावड़े से, और ये प्रभु के जो ये बच्चे खिला रहा था और कैमरा देखते हो गया बंद, उसका लाड़ प्यार। शांत क्या होता क्या करते रहता है कुछ उल्टे सीधे काम। तो गाइस हम आपको एक चीज खौफनाक चीज दिखाना चाहते हैं। चलिए चलिए। तो गाइस धक धक बुक बुक आपके लिए हम उत्तेजनक वाद्य संगीत बजाते हुए धक धक बुक बुक धक धक बुक बुक धक धक बुक बुक गाइस बंदर होंगे, लब जड़ेंगे हमारी पोंद पे। तो गाइस यहाँ पर रात में एक भूतनी चल रही थी, मजाक से मैंने देखा वो टट्टी लग गई बहुत तेज। मैं की छत पे से आवाज के आ रही यस भैया, और मैं चले गए कि बहुत की छत पे। फिर सुबह उन्हें सोचा समझा तो बंदर ने शायद ऐसा कहीं वो कर दी हो, हाँ बंदर और खूब चले देखो कुछ दीवार 19 कर दी। बंदर ने टट्टी करी। यस भैया थोड़ी चकले थी। तो गाइस बंदर को चाचा आगे पहुंचने लगे। तो ये गेट बंद कर दी हमने क्योंकि वो बंदर घुस रहे थे घर से। ये गेट से भी सामने गेट के हमने ऑर्डर तो दिया, अभी तक बंद नहीं है। तो पाप जाएंगे जाके शांतनु। काफी दिन बाद लोग आ रहा है। और काफ़ी दिन बाद लोग आ रहे हैं क्योंकि आज हम थे फ्री, मतलब आज फ्री की बात नहीं है, फ्री तो थे ही हमारे। आजकल तो ब्लॉग पर अच्छा रिस्पॉन्स नहीं आ पा रहा है, ब्लॉग थोड़े लेट ही आएंगे। डेली ब्लॉगिंग बहुत कमी हो पाएगी क्योंकि ब्लॉग पर रिस्पॉन्स ही नहीं आ रहा, तो क्या मतलब रोज बनाने से। भाई सब देखते हैं अपन, चलते हैं बाहर। ये गेट भी बंद कर देना है, वो बंदर घुस रहे हैं यहाँ। वही सन पर फिर लड़ने लगे ऊपर आके क्योंकि वो गेट भी बंद कर रहा है, वो प्रभु निकलने के लिए कर रहा है। देखते हैं कौन जीतता है। काम करते रहते हैं, चलते हैं बाहर। तो गाइस फाइनली मैं जीत चुका और हूं। मंदिर का काम भी काफ़ी हो चुका है, देख सकते हो आप। बन रहा है, वो थोड़ा ही बचा होगा, नहीं पूरा हो गया उसका काम भी ये खत्म। बम्बू दिखा रहा है, क्या दिखा रहा है? तो गाइस यहाँ पे हमारा दाना पड़ा था तो उनने बगला गया। मेरी तबीयत खराब है क्योंकि मुझे स्कूल से रुकना है। गाइस बंदर आ गए, बंदर आ गए। तो अपन चलते नीचे क्यों, बंदे भी भरोसा नहीं। फिर वो डर थप्पड़े के आएंगे, थे। फिर भूख मारेंगे वो यहाँ आके, फिर वो भी उनकी जात का है प्रभु को नहीं शांतनु को मारेंगे क्योंकि शांतनु उनकी जैसा दिखता है काले मुंह का, ये तो गोरे मुंह का। गाइस आपको क्या लगता है मैं काला हूँ गोला हूँ? मैं काला हूँ कि गोरा हूँ? तो बंदर ने हमारा टीन भी तोड़ दिया, यहाँ लगा था, ये यहाँ करा पटक दिया हमने खोल के उसको। वो यहाँ लगा था, उसने तोड़ डाला कूद के उसको, उसके तार से बंधा था वो टूट गया। गैया देख रही बंदर को, तो क्या है गाइस थोड़े दिन में सकता है। शांतनु गैया बड़ा ध्यान से देख रही है बंदर को, झाड़ पे है वो। क्या बोल रहा क्या बोल रहा था? तो ऐसे थोड़ा शांत गुंडा टाइप हो चुका है, गुंडा। खड़ी है अपनी गाड़ी, इसकी सर्विसिंग भी आ गई है गाड़ी की अब। कई साल हो चुकी लड़ाई सड़ी सी बात पे से, मोबाइल नहीं कर जा रहे। ये देखो एक भयंकर वाली लड़ाई हो गई है और प्रभु ने तो उठा के फेंक देगा शांतनु को अब की बार तो। वैसे अपनी गाड़ी आ गई है सर्विसिंग पे, 3000 हो गए पूरे इसके, 600 पे करवा दी थी एक। तो गाइस कुछ कर रहा था, 1 लाख डर चुका है। कुछ बोल रहा है अपनी मेरी तो भाई अपन चल के देखते हैं सर्विसिंग इसकी, मैं दिखाता हूँ आपको। बहुत मारती है। जब कट जाएगा तो क्या क्यों डर रहा है? मेरे को काट के देना, मेरे को होना नहीं वीडियो को लग रहा है कुछ बोल दिया पर खसुआ टाइप। देखो मतलब कि 900 पूरे, मतलब हटा तो। अरे क्या बात कर रहा है? हाँ होशियार को पगला ज्यादा बात कर बनता रहा है। तो गाइस ये सब मुझसे ऐसा बोलते हैं। चालू गया जरा मीटर। दवाई हाँ तो वही 2950 ही हो गई है वो तो पूरी, ये देख सकते हो आप। अब 50 किलोमीटर और चलाना फिर हो जाएगी वो क्या 3000 पे इसकी सर्विस कराना है। वैसे डीजल का आटा बचा है, गाड़ी में बहुत खर्चा आ गया। फिर अब खर्चा तो क्या, वो सर्विस का खर्चा तो रहता ही है। एक सर्विसिंग तो मैंने 600 करा दी थी उसकी, दूसरी सर्विस है उसकी।
सर चाबी हम भगवान के पास टंगा देते हैं, भगवान ध्यान रखे चाबी का। हाँ, और वॉशिंग मशीन चलानी सोची थी हमने, तो क्या वोल्टेज नहीं है, गांव में बहुत दिक्कत हो रही है। अभी हम आपको दिखाते हैं हमारा एक बहुत खौफनाक चीज जो भी अब ब्लॉग बंद करे वो लाता हूँ फिर। खौफनाक चीज क्या हो शांत खौफनाक चीज क्या हो सकती है, वो ला रहा है, देख लेते हैं। प्रभु के शब्द हैं, मेरे शब्द नहीं है। प्रभु के तरह ज्यादा प्रभु का नाम मतलब नहीं तो मैं धुन के घुल लगा देगा। बेचो उसमें मैं कहता हूँ अजमा ले लेकिन अजमाता नहीं क्योंकि मैं मर ना जाऊँ। गाइस देखते क्या ले आ रहा है शांतनु। तो गाइस ये क्या टट्टी चीज लेके आ रहा है? अच्छा मशीन है, मशीन ही होगी। शांतनु मशीन। ब्रांड नेम नहीं आने देंगे, ये बंद कर ले। ब्रांड नेम नहीं आना तो खोलने में करना। शांतनु खोला उसे पिटारा, हाथ तो शांतनु, ये है उसके पिटारे में। ये कुछ जबान काटने के लिए प्रभु की, कितना उसका मुंह चलता है ना बहुत, से काट दो उसके बाल। तो देख लेते हैं। तो गाइस आप देख सकते हो, आपको बाल काटी दूं। गाइस खौफ चलता है। आपको चला के दिखाते हैं, इसकी आप पावर देख लेना। अभी कैसे चलती है, बहुत हल्का है बहुत बोर्ड। नहीं तो वही शांतनु हमेशा हमको घास लगाने के लिए पिला है हमारे पीछे। तो भाई मैं आपको बता दूं, पेटी वैसे तो हमको कितने में 3,500 रुपये में पड़ी थी। 3,500 पड़ी थी तो 4600 की थी भैया। 4600, हाँ 4600 में डिस्काउंट भी दिया था उन्होंने कुछ, मतलब 3,500 पड़ी थी। शांतनु को थोड़ी फेंक भी देता है क्योंकि वो है झुट्टीला प्राणी। जिसका बिल रखा है इधर देख सकते हो आप। बिल तो कोई दिक्कत दिखा दी थी पर 3,500 रुपये में पड़ी थी। वो तो दुकान वाले तो हर कुछ बोलते रहते। वैसे हमने ऑनलाइन मंगवाई थी, वो मशीन तो काफ़ी रद्दी है मेरे हिसाब से, तो रद्दी है क्योंकि एक बार जल गई, हमने उसको काम करा के लिया है क्योंकि हम तो ऐसे ही लुट गए वो मशीन लगा सकते हैं। रिव्यू दे रहे हैं हम इसका, तो मतलब की तो है नहीं, हमारे रिवर्स फॉरवर्ड चलती जली नहीं थी, सिर्फ इसकी केबल जली थी तो हमने सुधरा ली थी। केबल क्यों, केबल इसमें रद्दी हो गई है, बहुत रद्दी केबल डली थी इसमें। ये वाली क्या पता कौन सी नस्ल की केबल है, कब जल गई थी। फिर हमने ये वजन वाली केबल डलवाई इसमें सफ़ेद, यहाँ से हमने चलने में तो एक नंबर। वही पड़ी खराब वाली केबल है, इतना सा टुकड़ा ले आए थे हमने, देख सकते हो आप। इतनी रद्दी केबल है, 20 हथौड़ी भी आती है, और कभी वजन काम में लगा लो जुड़ जाए। ये है हमारे इसका हथौड़ी केरा जी हिंदी में, क्योंकि थोड़ा हिंदी मीडियम से और मेरे इंग्लिश मीडियम से पढ़ा हुआ बच्चा। आप इंग्लिश मीडियम का मुंह देख सकते हो और हिंदी मीडियम का मुंह देख सकते हो, काफी फर्क है हिंदी मीडियम और और इंग्लिश। इससे बोलते हैं, इससे क्या बोलते हैं बताया जी प्लम्बर उनके पास रहता है नाम। आप इंग्लिश मीडियम कहाँ गया? तो मैं कोई थोड़ी ना वो मैं निकल बोलते हैं रेंज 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 बोलते। हाँ रेंज बोलते हैं, वो तो पता नहीं था, वो तो गधा ही है। यस प्रभु क्या काफी होशियार है हमारे घर में। और प्रभु लिख दो इंग्लिश के एक दो शब्द हो जाते तो अच्छा रहता। प्रभु इंग्लिश की कहते हैं, बीस है सेलिंग। वो गधा है, पागल। I got the mental. इसका फोकस थोड़ा, You got the mental. फोकस भी कट रहा है यार I इसका। got the. हाँ बोल प्रभु। तो वैसे प्रभु इंग्लिश बोल के आपको थोड़ी सिखा देगा। तो गाइस आप सीख सकते हो, आप मेंटल से बोल सकते हो। You got मेरे को मारेंगे तो I got mental. I got mental. My parents complained to police. वैसे थोड़ा प्रभु क्या है, थोड़ी हेवी इंग्लिश बोल देता है, वो आपकी सब समझ से बाहर है। और इसमें बता देता हूँ काफ़ी सामान आते हैं, बाकी ये सामान सब अच्छे हैं। किटेट ये बस ले दे खराब उसमें है तो मशीन, बाकी तो सब खराब नहीं है, वो भी लोड के लिए नहीं है, वो कोई लोड के लिए नहीं है मेरे हिसाब से। तो उसमें पिंचेस आ जाती हैं 2। वैसे तो चलाओ तो अच्छी। वो ब्लॉग में कमेंट करके बता देना, हम इसका पूरा ओनरशिप रिव्यू और पूरी अनबॉक्सिंग वीडियो हम पूरी बना लेंगे, अगर आपको कहना हो तो। बस यार चला के बता देंगे। और सामान इसमें काफ़ी हैं। अब आपको शांतनु जब कह रहा है तो फिर ओनरशिप वीडियो बनाएंगे, क्या मतलब पूरी बताने से, नहीं तो मैं पूरा भी रिव्यू कर देता है इसका। तो बंदर आ गए हैं, बंदर दिखा देते हैं आपको। कहाँ कहाँ भाई ये फोकस में बिगड़ गया यार इसका। कोई चलते मैं पास से दिखाता हूँ आपको बंदर। गाइस हम थोड़ा चाले करेंगे, वो बैठे हैं आप देख सकते हो। हट पर हमने दिखा देंगे। तो गाइस देखना मैं अभी दिखाता हूँ। ये है, मैं तो नहीं डरे। प्रभु की धुनाई रखाएगी बंदर के हाथ किसी दिन जब मानेगा वो। आज का वीडियो करते हैं यहीं पे एंड। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल पर आए तो सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।